इकट्ठा होकर चोरी कर रही है, रुक जाएगी पुलिस को अंधे। भाई साहब मुझे ना पता ही तुम्हारी जेब थी वो। अबे भैया इसका हाथ पाथ मत मोड़ो, कानून अपने हाथ में मत लो। क्या फायदा है फिर हम पे आ जा। अब देखना क्या होगा। क्या हुआ भाई, कैसे पकड़ रखा है इसे? चोरी कर रही है, पकड़ गया साला। आ रही है पुलिस, अभी बतागी। तुम जैसों की वजह से ये देश पीछे है अपना। तुम जैसों की वजह से इसने तो अपनी ड्यूटी पूरी निभा दी, चोरी करी है, लेकिन तुम नहीं निभा रहे हो अपनी ड्यूटी। पुलिस ही करेगी सब काम। अबे हम भी इस देश के नागरिक हैं, हम खुद निपटा लेंगे इस केस को। क्यों बहन के भोसले जैसे चोरों से सख्त नफरत है, सख्त नफरत है, सख्त। छोटा साला नाम बदनाम कर लिया मेरे देश का। छोटा छोटा नीट से तो मर जाएगा भोसले से। ठीक है। ये क्या करवा दिया मुझसे तुमने? हमने? अबे साले तूने ऐसे जबरदस्ती मार दिया, हड्डी पट्टी तोड़ दी इसकी। ना हड्डी उड्डी तो खैर ना टूटी है, वैसी कुछ तुनुक बोला।